हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल सुपर रेफ्रिजरेशन में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे गैस गीजर के बारे में। गैस गीजर में दोस्तों एक प्रॉब्लम क्या आ रही है आप ये जान लीजिए। गैस गीजर में दोस्तों एक प्रॉब्लम क्या आती है, बार बार हमें देखने को मिलती है। एक प्रॉब्लम आती है कि जी नलका बंद कर दिया और हमारा गैस गीजर बंद नहीं होता, उसमें आग जलती रहती है, कुछ टाइम बाद धुआं दे देता है, या उसमें जैसे ही हम टंकी को खोलते हैं तो उसमें पटाखे की आवाज आती है, बूम सी निकलती है या धुआं सा निकलता है, पूरे में धुआं हो जाता है। इस तरह की अगर प्रॉब्लम आती है या आपका गैस गीजर बंद ही नहीं होता, नलका आपने बंद कर दिया, गैस गीजर चालू है, भैया बटन भी बंद कर दे, जब भी गैस गीजर चालू है तो गैस गीजर आपका बंद नहीं होता। इस कंडीशन में आपको क्या चेक करना है, इस कंडीशन में आपको सबसे पहले गैस गीजर में जो रिले लगी होती है, गैस किट बोलते हैं, रिले जो लगी होती है, इस रिले को चेक करना है। रिले को चेक करना यह है कि उसमें देखें कि हमारी गैस रिले सही तरीके से बैठी हुई है या सही तरीके से काम कर रही है या नहीं कर रही है। उसमें क्या करना है कि उसकी रिले को खोलें, खोलने के बाद उसमें देखें आप हल्का सा स्प्रिंग लगा होता है, ऊपर हल्का सा उसका कैप हटाएं और स्प्रिंग निकालें, स्प्रिंग को हल्का सा खींच दें। उसकी स्प्रिंग को हल्का सा खींचने के बाद उसे वापस फिट करके देखें कि हमारा गैस गीजर इस तरह से सही होता है या नहीं। ज्यादातर तो दोस्तों इसी तरह से गैस गीजर ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। हमारी रिले जो होती है ना वो सही जगह पर स्प्रिंग की पकड़ नहीं पकड़ पाती, जिस वजह से गैस लीक होती रहती है और उसमें आग जलती रहती है। अगर फिर भी हमारी ये कंडीशन सही नहीं होती है, आग फिर भी जल रही है, हमने ये भी करके देख लिया फिर भी उसमें आग जल रही है, तो उसमें क्या करें, उसकी रिले को ही बदल दे। रिले बदलना ही उसका कारण है, रिले की ही वजह से उसमें आग जलती रहती है और उसमें इस तरह की आवाजें रिले की वजह से आती है। इसमें क्या होता है, उसमें गैस जाती रहती है और आग जलती रहती है। आप पानी बंद कर देते हैं, आग उसमें जल रही है, तो उसमें पाइपलाइन गर्म होती है, प्रेशर बन जाता है और पटाखे की आवाज उसमें आती रहती है। इस कारण इसमें ये प्रॉब्लम आती है। आप इसकी रिले को बदल दे या रिले स्प्रिंग खींच के उसे वापस लगा दे, फिर भी नहीं होता है तो रिले बदल दे। रिले की ही खराबी की वजह से ये प्रॉब्लम बार बार इसमें आती है। अगर आपको हमारी वीडियो ये पसंद आती है तो आप हमारी वीडियो को लाइक कर दे और चैनल को सब्सक्राइब कर दे। मिलते दोस्तों अगली वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ। जय हिंद।